गाइस, ये देखो मैंने ऐसे ओपन किया, निकल गया। हे गाइस, वेलकम टू अफशू टीवी। मेरा नाम है जरिश। तो आज मैं नया सरप्राइज वो है किंडर जॉय। आ गया आ गया आ गया आ गया। ये देखो बड़ा वाला किंडर जॉय। तो अब बताऊंगी इस पर क्या लिखा है। पहले शेयर द टॉप, शेयर द जॉय और पीछे वही। तो अब हम लोग इसको खोलेंगे। Guys, this much big. So now we will open it. Ooh. Three Kinder Joys. Kinder Joys. ये देखो मैंने ऐसे ओपन किया, निकल गया। चलो पहले मैं खोलूंगी फर्स्ट किंडर। It is for girls. Oh, so first we will open the toy. तो गाइस ये देखो हमारा टॉयज। कछुआ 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 कछुआ। चलो आगे आगे तुम लोग, तुम्हारी लाइन है। चलो अब हम लोग खोलेंगे चॉकलेट। गाइस मैं खाऊंगी पहले मिल्क वाले ना। ये बॉल है ना, देखो। बोलेंगे नेक्स्ट। तो नेक्स्ट हमारा ये है। इसका मुंह इसका ऐसे करने का। ये मरमेड की पीछे वाली टेल है। तो ये भी हमारा तो मिल गया। ये देखो गाइस, आगे चलो आगे चलो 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 आगे चलो आगे चलो। चलो यहाँ आ गया। चलो अब हम लोग खोलेंगे अपनी थर्ड चॉकलेट। तो गाइस इसके अंदर एक और चीज है। ये एक लेटर। तो ये दिवाली फन वाली। तो इसके पीछे लिखा है कि रंगोली बनाने के लिए है, पीछे भी हो सकता है। ट्राई दिस कॉम्बिनेशन और यूज योर फेवरेट कलर्स। आप अपने फेवरेट कलर्स भी यूज कर सकते हैं। तो ये रंगोली बनाने का है। तो थैंक यू गाइस वॉचिंग माय वीडियो। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय।